बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज घड़घड़ी बिजुली सहित 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर बहीपे पवन येलो वार्निंग जारी कला पाणीपाग विभाग तेज जाना पाणीपाग को नहीं डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मानक वीडियो को शेयर करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज दक्षिण झारखंड उपर सक्रिय घूर्णिबलय परिसर एक ट्रफ लाइन अभ्यंतरण ओडिशा छत्तीसगढ़ और विदर्भ दे 0.9 किलोमीटर उच्चतार व्यापी रही है यार प्रभाव में उत्तर ओडिशार किसी स्थान में मंगलवार ठारू हालकारु मध्यम धरण वर्षा होता तेज आज उत्तर ओडिशार मयूरभंज केन्दुझर बालेश्वर और भद्रक में हालकारु मध्यम धरण वर्षा नहीं पूर्वानुमान कर वर्षा घड़घड़ी बिजुली सहित 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहबार संभावना येलो वार्निंग जारी कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार गत 24 घंटे मयूरभंज जिलार चंदनपुर ठारे सर्वाधिक 15.4 मिलीमीटर वर्षा होता सेपरी जामसोड़ा घाटठारे 11.8 मिलीमीटर जसपुर में 9.5 मिलीमीटर बारिंगी पोसी 6 मिलीमीटर चांदुआ 5 मिलीमीटर तिरंगठारे 4.4 मिलीमीटर सारसकणा 4 मिलीमीटर बहलदार 3.5 मिलीमीटर जीबी नगर ठारे 3 मिलीमीटर और बारिपदार 2 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होइछे। अपरपक्षे गतकाली 8 सहर में तापमात्रा 37 डिग्री और ताठू अधिक रही बेले झारसुगुड़ा में सर्वाधिक तापमात्रा 49.2 डिग्री रही आसंता 24 घंटे दिन तापमात्रा आहरी 2 ରୁ 3 डिग्री बढ़ा नहीं विभाग पक्षर आकलन कर एबड़े 4 जिले में भयंकर कालबैशाखी संभावना एवं असे हेलाणी ताती राज्य में तापमात्रा वृद्धि पाइबार लगी झारसुगुड़ा में 40 डिग्री मुहां होती तापमात्रा गत 24 घंटे 39.2 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड किंतु उपकूल ओडिशा रे तापमात्रा विशेष वृद्धि पाईना आसंता 24 घंटा पर राज्यर सर्वाधिक तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत वृद्धि पाई सेपटे दक्षिण झारखंड उत्तर छत्तीसगढ़ और अभ्यंतरण ओडिशा उपर एक निम्नचाप रेखा सक्रिय रही प्रभाव आसंता 24 घंटा मध्य मयूरभंज केन्दुझर बालेश्वर और भद्रक जिलार किसी अंचल में बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा नहीं संभव रही है 4 जिला को येलो वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग सेपटे गतकालीर सूचना था कि 2 ରୁ 3 डिग्री बढ़ दिन तापमात्रा एने आकलन कर पाणीपाग विज्ञान केन्द्र आसंता 5 दिन पर्यंत राज्य में पाग शुखला ग्रीष्म आरंभ ताती असंभाଳ एबड़े 24 घंटा मध्य 37.6 डिग्री सेल्सियस सहित झारसुगुड़ा सबुठारु उत्तप्त सहर पलटि से रायगढ़ में सर्वनिम्न तापमात्रा 17.4 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड होइछे सेपटे आगामी 24 घंटे वर्षा पर 4 जिला को येलो वार्निंग जारी होइछे भयंकर कालबैशाखी संभावना नहीं पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना जारी करिछे मयूरभंज बालेश्वर केन्दुझर और भद्रक जिलार किसी स्थान में हालकारु मध्यम धरणर वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी और 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहबार संभावना रही है 4 जिला को येलो वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग।